اهدنا الصراط المستقيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، آج هم آپسے ملاقات کر رہے ہیں کہ جس میں اللہ تعالیٰ کے بعض اسماء حسنہ ان کے بارے میں انشاءاللہ بیان ہوگا، جس طرح کہ آپ اور علماء سے بھی اس موضوع پر سنتے چلے آ رہے ہیں. تو اس حوالے سے ہمارے ہاں اس سیشن میں اللہ تعالیٰ کے جن ناموں کے بارے میں بیان ہوگا، وہ لفظ الجلالہ اللہ کی ذات ہے، اللہ تعالیٰ اللہ کا نام، اور اسی طرح الرحمن، الرحیم، الرب، یہ چار نام ہیں جن پر اللہ کے فضل توفیق سے انشاءاللہ بات کرنے کی کوشش کی جائے گی. اللہ سے دعا گو ہیں کہ حق بات کہنے کی اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ کے ناموں کے حوالے سے آپ کو بیان کیا جا چکا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں، اللہ کے اسماء و صفات، ان کو جاننا، ان کو سمجھنا، ان کے تقاضوں کو پورا کرنا، ان کے اندر جو معنی پائے جاتے ہیں، ان کے اندر جو صفات پائی جاتی ہیں، ان کو جاننا کس قدر ضروری ہے، اور اہل سنہ کے ہاں اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کے حوالے سے کیا قاعدے اور کیا رول ہیں، ان پر ایمان لانے کے حوالے سے کہ اللہ تعالیٰ کے تمام وہ نام جو کتاب و سنت سے ثابت ہیں ان پر ایمان لایا جائے بغیر کسی تعطیل کے، یعنی اس کا انکار کیے، اور بغیر کسی تحریف کے، یعنی ان کے معنی کو بدلے یا بگاڑے، اور بغیر کسی تشبیہ یا تمثیل کے کہ ان کی حالیں دیے، ان کی تشبیہ بیان کیے، اور بغیر کسی تکلیف کے کہ ان کی کیفیت بیان کیے. یہ اہم چار چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کے حوالے سے ان پر ایمان لانے کے بارے میں. اسی طرح مزید بھی کافی قواعد ہیں اس بارے میں، اور انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو اس کے بارے میں معلومات دی جا چکی ہوں گی. تو ہم شروع کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کا نام جو اللہ کے لفظ سے ہے، لفظ الجلالہ ہے. قرآن کریم میں جس کا سب سے زیادہ ذکر آیا ہے، اللہ تعالیٰ کا فرمان قرآن کریم کی سب سے عظیم آیت میں اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، آیت الکرسی کے آغاز میں ہی اللہ فرماتا ہے کہ اللہ وہ ذات ہے کہ جو زندہ ہے اور قائم و دائم ہے. تو لفظ اللہ یا اس لفظ الجلالہ، یہ وہ نام ہے جو ہر کمال، ہر تعریف، ہر جلال اور ہر عزت اور تمام خوبصورتی اور خیر اور نیکی کے معنی پر مشتمل ہے. یہ ایسا نام ہے کہ جس نام سے ہر خوف دور ہو جاتا ہے، ہر تکلیف ختم ہو جاتی ہے، ہر تنگی و مصیبت جاتی رہتی ہے، ہر کمزوری طاقت میں بدل جاتی ہے، اور ہر ذلت عزت میں بدل جاتی ہے، جس کی بدولت فقیر غنی ہو جاتا ہے اور خوف زدہ کو امن مل جاتا ہے، اسی کی بدولت فتح اور نصرت کے دروازے کھلتے ہیں اور مجبور و مقہور لوگ، ان کی مشکلات دور ہو جاتی ہیں. یہی وہ لفظ اللہ ہے کہ جس میں جس سے برکتیں لائی جاتی ہیں، دعائیں اس سے قبول ہوتی ہیں اور رکاوٹیں ختم ہو جاتی ہیں، بھلائیاں حاصل کی جاتی ہیں اور برائیاں دور کی جاتی ہیں، اور اسی نام سے آسمان و زمین قائم ہیں. تو لفظ الجلالہ اللہ کا یہ لفظ، اللہ کا یہ نام، اس کی ترکیب کیا ہے، اس کا معنی کیا ہے،
अहम मसला है कि जो अक्सर बेशतर लोग इसको नहीं जानते होते। लुगत के इमाम सीबोई फरमाते हैं कि अल्लाह का लफ्ज़ जो है असल अल इलाह से है, अल इलाह। और अल इलाह में दो हमजे हैं, एक हमजा वसल है शुरू का और दूसरा हमजा कता है। तो दूसरा हमजा जो कि पढ़ने में मुश्किल हो रही है, अरबी का ये कायदा कुलिया है कि लफ्ज़ जब पढ़ने मुश्किल हो तो उसको आसान कर दिया जाता है, और आसान करने के लिए बाद औकात किसी हर्फ को उसको जो है साइलेंट कर दिया जाता है या उसको निकाल दिया जाता है। तो यहाँ पर भी जो हमजा कत है, दूसरा हमजा है, उसको हज़्फ़ कर दिया गया। उसको हज़्फ़ करने से दो लाम मिल गए, तो दोनों लामों को मुद्गम बन करने से कहे लफ्ज़ अल्लाह बन गया, असल अलीला था। दरम्यान का हमजा जब निकाला गया और दोनों लामों को मिलाकर एक लाम बनाया गया तो लफ्ज़ अल्लाह बन गया। तो जिसका माना क्या है, अलीला का माना माबूद, वो माबूद जिसकी मोहब्बत और ताजीम और हैबत के साथ उसकी इबादत की जाए। और इसीलिए इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला उसके बारे में आता है कि उन्होंने फरमाया कि हुवल लज़ी अलहु कुल्लु शै व यअबुदुहु कुल्लु खल्क, कि अल्लाह वो ज़ात है कि जिसकी हर चीज़ उसकी इबादत करती है और हर चीज़ तमाम मखलूक़ात उससे मोहब्बत करती है। इसी तरह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला उससे रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि अल्लाह कौन है, ज़ुल उलूहियत वल उबूदियत आला खल्क़िही अजमाईन, कि अल्लाह वो ज़ात है कि जो अपनी तमाम मखलूक़ात पर उलूहियत और उबूदियत का हक रखता है कि उसकी इबादत की जाए, उसी को इलाह माना जाए। तो ये है लफ्ज़ अल्लाह की तरकीब और उसका माना। और इस माने के अंदर इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने जो बयान किया है, इसमें दो तफसीरें उन्होंने जमा कर दी हैं। तफसीर में दो चीज़ें जमा कर दी हैं। सबसे पहले तो वो अल्लाह से मुतल्लिका क्या चीज़ है, अल्लाह की रूहियत से मुतल्लिका, कि वो ही ज़ात है कि जो इबादत के लायक है क्योंकि उसी की अजमतों की बड़ियाई है। वही इबादत के लायक इसलिए है क्योंकि अकेला ही बादशाह और सुल्तान है, और उसी की इबादत सिर्फ इसलिए है क्योंकि अकेला ही राजिक और तमाम नेमतों का देने वाला है, और उसी की इबादत इसलिए है क्योंकि कायनात का वो मदब्बर है। इल्म हिकमत एहसान व कुदरत इज्जत व गलबा हर चीज़ उसी के दिए हुए हैं, उसी के अहाते में। तो ये है लफ्ज़ अल्लाह की तरकीब, उसका माना, जितने जिस तरह के अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तफसीर में हमने देखा। दूसरा मसला है इस लफ्ज़ के हवाले से ये कि इस नाम के क्या मुकाम मर्तबा है, इसकी क्या शान मंजिलत है और इसके क्या खसाइस हैं। लफ्ज़ अल्लाह ये वो नाम है कि जो तमाम खूबसूरत तरीन नाम और तमाम आला तरीन सिफात पर मुश्तमिल है, जिस तरह के इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि लफ्ज़ अल्लाह जो है ये वो नाम है कि जो तमाम कमाल और अजमत की और तमाम खूबसूरत तरीन नाम भी इसमें शामिल हो जाते हैं। इसी तरह लफ्ज़ अल्लाह इसकी खसूसियत ये है कि ये वो अल्लाह का ज़ाती नाम है कि जो नाम अल्लाह की ज़ात के अलावा कायनात में किसी को भी न दिया गया है और न देना जायज़ है। हत्ता कि फिरौन जैसे मुतकब्बर लोगों ने भी अपने आप को अल्लाह नहीं कहलाया और अल्लाह कहलाने से इस चीज़ से दूर रहे। इसी तरह लफ्ज़ अल्लाह की ये खसूसियत है कि तमाम अस्माए हुस्ना इसकी तरफ मंसूब किए जाते हैं और इसको किसी नाम की तरफ मंसूब नहीं किया जाता। अल्लाह फरमाता है वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदउहू बिहा, वलिल्लाह अल्लाह के लिए हैं अच्छे नाम। इसी तरह अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु लहुल अस्माउल हुस्ना, तो कहने का मकसद
अल्लाह के इस नाम की तरफ बाकी अल्लाह के तमाम अस्माए हुस्ना मंसूब किए जाते हैं। कहा जाता है कि अल्लाह के नामों में से अर्रहमान, अर्रहीम, अलकदीर, अलगफूर, अर्रऊफ, ये सारे नाम। ये नहीं कहा जाता कि रहमान के नामों में से अल्लाह है। उम्मीद है ये मसला वादे हो गया होगा। लेकिन भी असर आसान घुमाते हैं, इन्ना लिल्लाहि तिस्सातन व तिस्सईन इस्मन मिय्यतन इल्ला वाहिदा मन अहसाहा दाखिलुल जन्ना। तो कहने का मकसद इस नाम की, लफ्ज़ अल्लाह की, लफ्ज़ुल जलाला की यह खसूसियत है कि तमाम अस्माए हुस्ना इसकी तरफ मंसूब होते हैं और इसकी तरफ कोई नाम मंसूब नहीं किया जाता। इसी तरह जिस तरह हमने बयान किया है कि तमाम अस्माए हुस्ना के अलावा तमाम सिफात उलिया भी है, वो भी इसी नाम के अंदर शामिल हैं। इसी तरह इस नाम के खसूसियात में से ये भी है कि अमूमन अजकार और दुआएं इस नाम के साथ मुंसलिक हैं, इससे वाबस्ता हैं। इस तरह के हम बिस्मिल्लाह कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, सुबहान अल्लाह कहते हैं, अल्लाह अकबर कहते हैं, ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, हसबुनल्लाह, इस तरह के तमाम दुआएं, तमाम अजकार अल्लाह के इस नाम के साथ वाबस्ता हैं। इसी तरह इस नाम के खसूसियात में से ये भी है कि यही वो नाम है कि जिस पर कलमाए तौहीद मबनी है। नबीम का फरमान, उमिर तो अनुकातिलनास हत्ता यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, कि मुझे हुक्म दिया गया है कि लोगों से जंग करूं जब तक वो ला इलाहा इल्लल्लाह न कहे। यहाँ रहमान रहीम का दूसरा नाम नहीं आया बल्कि अल्लाह ही का नाम आया है। इसी तरह इस नाम की खसूसियात में से ये भी है कि इसी नाम से जो है नमाज के तकबीरात, आजान की तकबीरात और इसके साथ उसका आगाज होता है। तो चुनाचे अल्लाह अकबर कहा जाता है, अर्रहमान अकबर नहीं कहा जाता। उलमा के सही कौल के मुताबिक तो चुनाचे इसी अल्लाह के नाम के साथ ही आपकी नमाज का सही होना उस पर दावादार है। इस नाम की खसूसियात में से ये भी है कि कुरान करीम में सबसे ज्यादा अल्लाह ताला के नामों में से इसी नाम का जिक्र है। जिस तरह के शुमार करने वालों ने शुमार किया है कि 2557 मरतबा, 2557 मरतबा जो है ये लफ्ज़ या अल्लाह ताला का लफ्ज़ कुरान करीम में आया है। इसी से हमको अंदाज़ा होता है कि इस कदर कसरत के साथ हज़ारों की तादाद में इस नाम का जिक्र किया जाना कुरान करीम में, इससे पता चलता है कि अल्लाह ताला के यहाँ इस नाम की क्या अजमत है, क्या हैसियत है। यहाँ पर यह भी मसला, तीसरा मसला हम डिस्कस करते हुए जिक्र करेंगे, क्या लफ्ज़ अल्लाह ही इस्म आज़म है? हदीस में आता है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह ताला का इस्म आज़म है कि जिसने अल्लाह ताला के उस नाम से अल्लाह से दुआ की उसको जो उसने मांगा उसको मिल जाता है। इसमें उलमा के बहुत बड़े इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह ने और इस पर काफ़ी तबसरा किया है, अलामा सियूती रहमतुल्लाह अलैह ने 40 तक कौल इसके जिक्र किए हैं, बल्कि इसके बारे में अलग से किताब लिखी है, अद्दुर मुनव्वम फिल इस्म आज़म के नाम से। और तहकीक ये है कि अल्लाह ताला का इस्म आज़म हमारे शेख इब्न बाज़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सही ये है कि इस्म आज़म जो है वो अल्लाह ताला के तमाम मुख्तलिफ नामों पर मुश्तमिल है। अल्लाह ताला के तमाम नाम ही हुस्ना है और सभी ही अजीम हैं। तो चुनाचे जो आदमी अल्लाह ताला के इन नामों से अल्लाह से दुआ करता है, बशर्ते के दुआ के शुरूत पूरी हों, मुखलिस होकर दुआ के कबूल होने में कोई रुकावट ना हो, तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल करता है। और ये भी ना समझा जाए कि दुआ का कबूल होना इसी नाम पर मुतवक्किफ है, यानी नाम लिया जाए, इसमें आज़म लिया जाए तब भी दुआ कबूल होती है। दुआ के अगर कबूलियत के असबाब पूरे हों तो अल्लाह ताला के यहाँ दुआ। इस नाम के नाम से हासिल होने वाली सिफ्त क्या है? क्योंकि तो हर नाम के अंदर सिफ्त है, और ये भी वो मसला है कि जो अक्सर बेशतर लोग नहीं जानते होंगे कि लफ्ज़ अल्लाह के अंदर भी कुछ सिफ्त है। हाँ, बल्कि इसी नाम के अंदर सबसे वो बड़ी और सबसे वो अजीम सिफ्त है कि
कि जिस सिफ्त की बुनियाद पर एक अल्लाह की इबादत की जाती है, कि जो सिफ्त क्या है, उलूहियत की सिफ्त है। उलूहियत की सिफ्त इसी अल्लाह लफ्ज़ अल्लाह से ली गई है, लफ्ज़ अल्लाह से हासिल हुई है। तो चुनाचे इस तरह की मैं कई रहमतुल्लाह के हम बयान जिक्र कर चुके हैं कि उन्होंने फरमाया है कि ये वो नाम है कि जिसमें कमाल और अजमत की तमाम सिफात शामिल हैं। तो इसी उलूहियत की सिफ्त की या इसी चीज को लोगों में लगाने के लिए, लोगों को इसी अलूहियत पर चलाने के लिए अल्लाह ताला तमाम नबी रसूलों को भेजा। वमा अरसलना मिन क़ब्लिक मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैही अन्नहू ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून। ये उलूहियत की सिफ़त की दावत देना ही तमाम नबी रसूलों का वजीफा रहा है, और इसी उलूहियत की सिफ़त की बुनियाद पर ही लोगों के दो ग्रोह औलिया और रहमान और औलिया और शैतान में तकसीम हुए। तो चुनाचे सआदतमंद लोगों ने वहदानियत का इकरार किया, अल्लाह ताला की उलूहियत को अपनाया, इसका इकरार किया, उसको माबूद माना और उससे तवक्कुल, मोहब्बत और तौबा और ये सारी चीज़ें अल्लाह से मंसूब की जो होनी चाहिए थी। इसी तरह से रूहियत की सिफ्त जो है इसी पर पूरी की पूरी शरीयत का दारो मदार है। रूहियत की सिर्फ इसी सिफ्त पर पूरी की शरीयत का दारो मदार है। नमाज, रोजा, हज, ज़कात सभी चीज़ें इसी उलूहियत के अमली किरदार हैं। और उलूहियत की ये सिफ्त है कि जिससे अल्लाह ताला के इस नाम से ही तमाम पिछले और अगले इसी सिफ्त से अल्लाह से सवाल करते रहे, अल्लाह से दुआएं करते रहे। और इसलिए हम अल्लाहुम्मा का लफ्ज़ कहते हैं, या अल्लाह कहकर अल्लाह को पुकारते हैं। अल्लाहुम्मा की तरकीब क्या है? असल या अल्लाह था, तो या को मुअख्खर करके उसको मीम में तब्दील कर दिया गया तो अल्लाहुम्मा बन गया, ताकि आपकी दुआ का आगाज जो है वो लफ्ज़ जलाला से हो। कोई शक नहीं कि अल्लाह के इस लफ्ज़ के साथ दुआ का आगाज करना ही बताते खुद बहुत बड़ी खैर बरकत है। इसी तरह ये उलूहियत की सिफ्त ही सबसे अजीम तरीन और सबसे जो है वो कवी तरीन वो सिफ्त है कि जिससे ज्यादा कोई ना कुवत है और ना कोई इससे भारी सिफ्त और को पाई जाती है। तभी एक मसला आसाम का फरमान है, ला यस्कुरु मा इस्मिल्लाहि शै, अल्लाह ताला के नाम से कोई चीज भारी नहीं। और वो देहाती या अराबी जिसने आपके ऊपर तलवार सौंपी और कहा कि तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा, आपने कफा कहा अल्लाह, अल्लाह का लफ्ज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अंदाज से बयान किया कि उस बद्दू देहाती मुशरिक के हाथ कांपने लगे, जिस्म कांपने लगा और तलवार उसके हाथ से गिर पड़ी। तो ये है इस लफ्ज़ुल जलाला की वो अजमत कि जो हम चाहते हैं कि अपने दिलों में इस अजमत को उतारे। चुनाचे हमारा तीसरा जो इस नाम के हवाले से जो वक्फा है, इसके बारे में जो हम बयान करना चाहेंगे कि इस अजीम नाम के और इस अजीम सिफ्त के क्या अजीम आसार हैं। हाँ, इसके आसार ये हैं कि बंदे को अपनी हर सांस के साथ अल्लाह की ज़रूरत है, अल्लाह से इल्तिजा की ज़रूरत है। तो चुनाचे उसको चाहिए कि हर सांस के ऊपर और हर वक्त अल्लाह का नाम उसकी ज़बान पर रहे। वला यज़ालु लिसानु का रत्बन बिज़िक्रिल्लाह, जिस तरह के नबी अकरम फरमाते हैं कि हमेशा तुम्हारे ज़बान पर अल्लाह का जिक्र जारी रहना चाहिए। सहल बिन अब्दुल्ला तस्सरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, सिर्रू मिम्मा सिवल्लाहि इलल्लाह, कि हर चीज़ से छोड़ छाड़ कर भाग कर अल्लाह की तरफ अपनी पनाह लो, क्योंकि उससे बढ़कर तुमको कोई रहम करने वाला और तुम्हारी कोई हिफाज करने वाला तुमको ना मिलेगा। यही वो नाम है कि जिससे एक बंदे का दिल इस अल्लाह की मोहब्बत से भर जाना चाहिए। वल्लज़ीन आमनू अशद्द हुब्बा लिल्लाह, अल्लाह ताला के इस नाम के आसार में से ये है कि मोमन उसकी मोहब्बत सबसे बढ़कर अल्लाह ताला से होती है, और बल्कि जब तक उसकी मोहब्बत हर चीज़ से बढ़कर अल्लाह से ना हो उस वक़्त तक वो ईमान वाला ही नहीं है या उसके ईमान में कमी और कमजोरी है। इसी तरह इस नाम की वजह से ही इंसान को चाहिए कि तमाम मखलूकात को छोड़कर उनसे बालातर होकर सिर्फ एक अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक जोड़े। अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा, कि अल्लाह ताला ही अपने बंदे के लिए काफ़ी नहीं है। तो जब वो बंदे के लिए काफ़ी है तो फिर बंदे को उस अल्लाह के सिवा किसी और को देखने की जरूरत भी नहीं है। यही वो अल्लाह ताला है, अल्लाह की वो सिफ्त है
कि बंदगी के कमाल और तकमील तक पहुंचना इसी के जरिए से है। और अल्लाह ताला के तमाम हकूक की अदायगी में इंसान को चाहिए कि हमेशा अल्लाह ताला के हक अदा करते हुए उसके दिल में कोई तकब्बर गुरूर पैदा ना हो, बल्कि इस बात का शुरू हो कि अल्लाह ताला के हकूक में अभी तक कमी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ में से दुआ है, ला उहसी थना अना अलैका अंत कमा अथनैता अला नफसी। अल्लाह, मैं तेरी तारीफ उस तरह से नहीं कर सकता जैसी जैसी तारीफ तुमने खुद अपनी कर ली है। इसी तरह ये भी कि हम अल्लाह ताला के इस नाम के साथ और अल्लाह ताला की उलूहियत के सिर्फ के साथ अल्लाह की इबादत कैसे करें, और उस इबादत के लिए ज़रूरी है कि अपने ईमान को मजबूत रखें, अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक जोड़ें और अपनी हर चीज़ की बुनियाद अल्लाह ताला के ताल्लुक की बुनियाद पर रखें। अब हमें असस बुनियाना हुआ अला तक्वा मिनल्लाह व रिदवान खैर, अलामाता है क्या उसकी बुनियाद मजबूत है, बेहतर है कि जिसने अपनी बुनियाद तकवे ईमान पर रखी हो और अल्लाह ताला की रिदा पर रखी हो। इसी तरह इसी की बुनियाद पर जो है इंसान को चाहिए कि अल्लाह की ताजीम और किबरियाई उसके दिल में हो, अल्लाह ताला की किबरियाई और उसकी ताजीम हमेशा करता रहे, अल्लाह का डर खौफ और हैबत उसके दिल में जागुजी हो इसी नाम की वजह से, इसी उलूहियत की सिफत की वजह से, और अपने दिल से औरों को निकाल कर सिर्फ अल्लाह ताला के साथ उसको लगा देना। फरमाते हैं अबू सुलेमान दारानी के आपका मामला क्या होना चाहिए कि सबसे अफजल तरीन वो चीज़ जिससे आप तकर्रब अल्लाह का हासिल कर सकते हो, वो अल्लाह का नाम है, उलूहियत की सिफत है कि जिसके साथ आप अल्लाह के साथ ताल्लुक पैदा करते हो। इसलिए इंसान को चाहिए कि हर वक्त अल्लाह ताला का डर खौफ उसके दिल में हो, क्योंकि अल्लाह ताला हर वक्त उसको देख रहा है। हत्ता के अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कुलिल मोमिनीन यगुद्दू मिन अबसारिहिम की आयत के अंदर कि अपनी जो जिस्म की निगाहें हैं उसको उनकी हिफाज करें हराम को देखने से, और अपने दिल की निगाहों की हिफाज करें कि अल्लाह के सिवा किसी और की तरफ ना उठने पाए। और इसी अल्लाह ताला की उलूहियत की ये सिफत जो है उसका तकाजा है कि आदमी हर तरह के तकब्बर और गुरूर से बालातर होकर अल्लाह के सामने झुके, क्योंकि जिसके दिल में जर्रा भर भी तकब्बर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा, और अल्लाह ताला के लिए उसका इनकसारी हो, उसकी आजजी हो उसके सामने, क्योंकि हकीकी बंदगी क्या है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ और तुम्हारे लिए हूँ। अल्लाह ताला के साथ इस अंदाज से अल्लाहुम्मा बिका असबहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूत, इस तरह की दुआएं हमको जो अल्लाह ताला के साथ एक मौसम और मोमन का ताल्लुक कायम करने के लिए दावत देती है। और फिर इसी नाम के साथ अल्लाह से दुआएं की जाए कि यही वो नाम है कि जिससे जो मांगा जाता है अल्लाह अल्लाह वो देता है। और फिर आखिर में इसी नाम को ज्यादा से ज्यादा ताकि लोगों के बच्चों के नाम रखने पर भी इस पर तवज्जो दी जानी चाहिए। आप सरसम का फरमान है अहबुल अस्मा इल्लाह अब्दुल्लाह व अब्दुर्रहमान, अल्लाह ताला के यहाँ सबसे पसंदीदा और महबूब तरीन नाम कौन से हैं, वो अब्दुल्लाह और अब्दुर्रहमान है। आखिर में ये भी क्या सिर्फ अल्लाह के लफ्जुल जलाला के नाम से वजीफा किया जा सकता है, अल्लाह अल्लाह कहना? अगरचे हमने जो भी इस नाम की अजमतें बयान की हैं और इसके अजीम पहलू जिक्र किए हैं और इसके अजीम आसार बयान किए हैं, लेकिन इसके बावजूद किताब व सुन्नत में हमें सिर्फ लफ्ज़ अल्लाह के साथ अल्लाह का जिक्र करना इसकी इजाज़त नहीं दी गई। और जिक्र चूंकि बहुत बड़ी इबादत है और इबादत की शर्त है कि वो अल्लाह के लिए खालस होने के साथ साथ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हो, इसलिए सिर्फ लफ्ज़ अल्लाह कहना जिस तरह के हमारे बाद लोग अल्लाहू अल्लाहू का ये जिक्र करते हैं, ऐसा करना सुन्नत के खिलाफ है बल्कि अहले बिदत की निशानी है। इस चीज़ को भी हमें जानने की जरूरत है कि इस नाम की अजमतें अपनी जगह पर हैं और बहुत बड़ी इसकी खैर बरकात हैं, बहुत अजीम इसके आसार हैं, लेकिन इसके बावजूद हमें वही चीज़ करना है कि जो अल्लाह की रजा सुना सामने की है उसके बरखिलाफ़ अपनी तरफ से इसमें चीज़ करने की हमको इजाज़त नहीं। तो ये हमने मुख्तसर अंदाज से लफ्जुल जलाल अल्लाह के बारे में जिक्र किया, अगरचे तफसीलात और बहुत बड़ी है। उसके बाद हम आते हैं अल्लाह ताला के दूसरे दो नाम अर रहमान और अर रहीम के साथ उनकी तरफ। चुने चुना चाहिए दोनों नाम
मिलते जुलते हैं और काफ़ी इसमें कदर मुश्तरक हैं, इसलिए हम इन दोनों नामों का एक साथ जिक्र करेंगे। अल्लाह ताला का फरमान, और इलाहुकुम इलाहु वाहिद ला इलाहा इल्ला हु रहमानुर रहीम, कुरान करीम में मुतअद्दिद कई जगहों पर जो है अल्लाह ताला ने इन दोनों नामों का एक साथ जिक्र किया है। और ये अल्लाह ताला के वो दो नाम हैं कि जिसमें अल्लाह की सिफात भी हैं, तो हम इनके मानी बयान करेंगे, इन दोनों मानों के अंदर फ़र्क बयान करेंगे, इन दोनों नामों के जो के मकान और शान मंजिलत है उसका बयान करेंगे, और इससे साबित होने वाली सिफतुर्रहमा जो है रहमत की सिफत और उसकी क्या क्या अकसाम उसका जिक्र करेंगे, और इसके इन दोनों नामों के क्या खसायस हैं, इनके क्या आसार हैं, ईमानी तौर पर क्या इसे मिलता है और किस तरह से हम इन रहमतों को हासिल कर सकते हैं, ये वो अहम तरीन हमारे इस दोनों नामों के हवाले से मसाइल रहेंगे। तो सबसे पहला रहमत का माना, लुगत में राहामीम का जो मादा है इसका माना किसी चीज में नरमी होना, रिक्का और अत्फ और राफा, कि किसी चीज में नरमी, मेहरबानी, हमदर्दी इसके मानी पर मुश्तमिल है लुगत में। और इस्लाही तौर पर रहमत एक फितरी जज्बा है कि जो इंसान को मखलूक के दुखों को महसूस करने हैं उनको दूर करने की कोशिश पर आमादा करता है, और जिस वजह से उनकी गलतियों पर उसको अफसोस होता है, उनसे दरगुजर करता है और उनकी रहनुमाई की कोशिश। रहमत के यानी कि इसके जो इस्लाही मानी है। अब हम आते हैं अल्लाह ताला के अर्रहमान और अर्रहीम इन दो नामों की तरफ। तो ये दोनों नाम जो है मुश्तक है किससे? रहमत से, रहमा से मुश्तक है। अगरचे इसमें रहमान की शिफ्त जो से रहमत है वो रहीम की नस्बत ज्यादा आम है और ज्यादा शामिल है, जिस तरह कि हम अभी उसके बयान करेंगे। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, अर्रहमान और रहीम जो है हुमा इस्मानी रकीकानी अहदुहुमा अरक़ु मिन अल आखर, के रहमान शफ़क़त पर मबनी नाम है, अगरचे एक जो है वो दूसरे इसमें एक नेक में दूसरे की ज्यादा मेहरबानी का माना पाया जाता है। तो चुनाचे इन दोनों नामों के अंदर क्या फर्क है? रहमान का जो अल्लाह का नाम है कि जो जिसमें वो रहमत है कि जो शामिल है हर चीज को, तमाम मखलूक को, मोमन को भी, काफर को भी, इंसान को भी, हैवान को भी, और जिन को भी, और तमाम मखलूकात को। रब्बना वसियत कुल्ल शय रहमत इल्मा, जिसे फरमाता है कि मतलब कि तेरी रहमत वसी है हर लिहाज से, इल्म और रहमत में तो वसी है, तो अल्लाह ताला की रहमत जो हर चीज़ से वसी है। इसी तरह रहमत की, रहमान की वो सिफत है कि जो इस्लाम बताया है कि तमाम मखलूकात को शामिल है, इसी तरह तमाम चीज़ों को शामिल है, तमाम चीज़ों को शामिल है। तो चनाचे रहमत की वो सिफत जो है उसमें हर चीज़ आ जाती है कि जिसमें शफ़क़त मेहरबानी भी, और अल्लाह ताला की वो रहमत जो है वो रिज़्क़ देने के लिहाज से, मईशत के लिहाज से, बंदों को आफ़ियत देने के एतबार से, बंदों की तख्लीक, उनकी हर चीज़ जो इससे मुतलका ये वो रहमत है जो आम भी है और शामिल भी है, तमाम मखलूक़ात को शामिल है और हर तरह की चीज़ों पर वो शामिल है, हावी है। जबकि अल्लाह ताला के इस्म रहीम जो है ये वो रहमत है कि जो मोमिनों के लिए ख़ास है। इसके खास होने की क्या दलील है? अल्लाह ताला का फरमान है, वकान बिल मोमिनीना रहीमा, कि अल्लाह ताला हमेशा से मोमिनों के साथ बड़ा ही रहीम मेहरबान रहा है। तो यहाँ पर बिल मोमिनीन बा जो जार मजरूर है, बिल इसको मुकद्दम करने में तख़सीस होगी कि उसकी ये रहमत मोमिनों के लिए खास है। इसी तरह दूसरा फर्क जो है वो ये बयान किया जाता है कि अर्रहमान ये अल्लाह ताला की वो ज़ाती रहमत है, रहमान के अंदर अल्लाह ताला की ज़ाती रहमत है, जबकि रहीम के अंदर अल्लाह ताला की फेली रहमत है। क्या माना? कि अल्लाह ताला रहमान के अंदर अल्लाह ताला की वो सिफत है कि जो बताते खुद अल्लाह ताला की ज़ाती रहमत है, जो अल्लाह की ज़ात के साथ अल्लाह ताला जिस सिफत से मुत्तसिफ है और अल्लाह की ज़ात के साथ हमेशा के लिए वो कायम और जारी सारी है, जबकि रहीम के वो सिफत है कि जिस सिफत से अल्लाह ताला बंदों पर रहमत करता है, रहीम के वो सिफत
जिससे अल्लाह ताला बंदों पर रहम करता है, जिसका कि हमने आयत में पढ़ा है। इसी तरह रहमान और रहीम में ये फर्क बयान किया जाता है कि रहमान वो नाम है कि जो सिर्फ अल्लाह ही के लिए है, इस तरह लफ्ज़ुल जलाला अल्लाह के खास, अल्लाह के साथ खास नाम है। इस तरह अर्रहीम भी, रहमान भी सिर्फ अल्लाह के साथ खास नाम है, जबकि लफ्ज़ रहीम या रहीम का नाम अल्लाह के सिवा औरों को भी दिया जा सकता है। हत्ता कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो उनके अंदर यानी कि आपको रहीम का नाम दिया। तो कहने का मकसद तो ये बड़े फर्क थे जो उलमा ने बयान किए हैं। और रहमान का अल्लाह ताला के साथ नाम खास होना, उसकी दलील ये भी है कि अल्लाह ताला का फरमान अब्दुर्रहमान के कह दीजिए कि अल्लाह को पुकारो या रहमान को पुकारो। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने अल्लाह के लफ्ज के मद्दे मुकाबल रहमान का जिक्र किया, जिससे पता चला कि जैसे अल्लाह का नाम अल्लाह के साथ खास है अल्लाह का लफ्ज, ऐसे ही रहमान का नाम भी अल्लाह के साथ खास है। और इसलिए ये भी नाम अमूमन किसी ने नहीं रखा, और अगर किसी ने रखा है तो अल्लाह ने फिर उसको उसी कदर जलील भी किया है, जिस तरह के मुसलमा कज़्ज़ाब ने रहमान या मामा का नाम अपने लिए रखा, तो अल्लाह ने उसके लिए मुसलमा कज़्ज़ाब की कज़्ज़ाब झूठे होने की सिफत उसके साथ खास कर दी। दूसरा मसला है नामों के हवाले से, ये है कि नामों का क्या मरतबा मुकाम है। अल्लाह ताला का रहमान और रहीम जो नाम है, इसके क्या मुकाम मरतबा बहन, इसका मरतबा मुकाम सबसे पहले तो हम यहाँ से देखते हैं कि कुरान करीम में किस कसरत के साथ इन नामों का जिक्र हुआ है। चुनाचे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अलावा कुरान करीम में 57 यानी 57 मरतबा लफ्ज़ अर्रहमान आया है, रहमान का नाम आया है, जबकि अर्रहीम का नाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अलावा भी 114 मरतबा इसका इकरार हुआ है कुरान करीम में। अल्लाह ताला ने कुरान करीम की सबसे अजीम सूरत फातिहा उसी में इन दोनों नामों का बयान किया, कि जो हदायत की सरचश्मा किताब की असल उसका दिबाचा उसका फातिहा है। इसी तरह रसूल करीम अलैहिस्सलाम इन नामों से ही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखते हुए अपनी किताबात का, अपनी किताबों का, अपने रसाइल का, अपने खतों किताबत का आगाज करते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी, उन्होंने भी मलकै सबा को जब खत लिखा तो क्या लिखा, इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसी अल्लाह के दोनों नामों से उसका आगाज किया। और बल्कि जिस तरह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम हर सूरत के आगाज में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लेकर नाजिल होते, यानी हर सूरत का आगाज भी अल्लाह के इन दो नामों से होता। और इसी में हर तरह के जो उसके अच्छे अमाल हैं उनका आगाज करें बिस्मिल्लाह के साथ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के लिए रहमत की सिफत का साबित करना, तो रहमत की सिफत जो है वो अल्लाह ताला के लिए साबित है। अहले सुन्ना जिस तरह के अल्लाह ताला की सिफत है, जिस तरह के अल्लाह के रहमान और रहीम के नामों को साबित करते हैं, ऐसे ही अल्लाह ताला की इनसे माखूज होने वाली रहमत की सिफत को साबित करते हैं, जिस तरह के अल्लाह ताला की जात के लायक है। अगरचे हमने जिक्र किया है सिर्फ रहमत का माना कि जिसमें किसी एक शफकत, मेहरबानी और नरमी और ये चीज़ें हैं, लेकिन ये वो सारी चीज़ें हैं जो अल्लाह की जात के जिस तरह से लायक हैं उस तरह से उसको बयान किया जाएगा। लेकिन अल्लाह ताला की तरफ जो रहमत मंसूब है दो तरह की है, एक वो रहमत है कि जो बज़ात खुद अल्लाह की जात की तरफ मंसूब है, जो रहमत ज़ाती रहमत अल्लाह ताला की, रब्बुकल गनी ज़ुर रहमत व रहमती वसअत कुल्ल शय, तो ये वो रहमत है जो अल्लाह की ज़ाती रहमत है, उसकी ज़ाती सिफत है, और जो अल्लाह की ज़ात के साथ मुत्तसिफ है, और जो उस तरह से जबकि अल्लाह की दूसरी रहमत जो रहमत मखलूक़ा है, और वो रहमत जो अल्लाह ने बंदों पर तकसीम की है, जिस वजह से बंदे मखलूकात बल्कि सब तभी सभी सभी के सके मखलूकात एक दूसरे के साथ रहम करते हैं, उसी के बारे में रसूल एक मसला आसाम का फरमान है, इन्ना लिल्लाह मिया रहमा, के अल्लाह ताला ने 100 रहमतें पैदा की, जिसमें से सिर्फ एक रहमत जो है वो मखलूकात को, जिन्हों इंसानों जानवरों को दी, कि जिस वजह से एक दूसरे के साथ शफकत मेहरबानी करते हैं, और बाकी 99 रहमतें अल्लाह ने अपने पास रखी। तो ये वो दूसरी रहमत जो मखलूक का रहमत है, जिससे
जो अल्लाह ताला ने बंदों पर तकसीम की है। तो उसके बाद इसी तरह से बंदों के साथ अल्लाह की जो रहमत है वो भी दो तरह की है। एक आम रहमत है कि जिस आम रहमत की बुनियाद पर सिर्फ इंसान नहीं बल्कि अल्लाह की हर मखलूकात इस रहमत के ताबे हैं, उस रहमत को उनको हिस्सा मिलता है। चीज़ों को पैदा करना, उनकी रोजी मुहैया करना, उनकी तदबीर करना, उनके मामलात को चलाना और उनकी हर तरह से इन चीज़ों के हवाले से तो जो तस्खीरात है वो क्या है, सभी अल्लाह ताला की वो आम रहमत है कि जिसके बारे में अल्लाह फरमाता है रब्बना वसीअत कुल्ल शय रहमत व इल्मा। और दूसरी वो रहमत जो खास है कि जो रहमत अल्लाह के खास बंदों अहले ईमान को हासिल होती है और जिस कदर वो तो अपने ईमान के दर्जे में बढ़कर है उसी कदर उसको इस रहमत का हिस्सा ज्यादा हासिल होता है। और उसके बारे में हम जिक्र किया था वकान रहीमा, जो अल्लाह ताला की रहीम होने की सिफत है। इन दोनों नामों के क्या खसाइस हैं, क्या इनके आसार हैं? इनके आसार बहुत बड़े हैं कि अल्लाह की वो रहमत जो इंसान के तसव्वुरात से बालातर है, जो पूरी कायनात में इनके वसी है, इसी तरह ये रहमत जो अल्लाह ताला के गजब से सबकत ले गई है, इन्ना रहमती तगलिबु गज़बी, जिस तरह के अल्लाह ताला की किताब में लिखा जो अल्लाह ताला के पास अर्श पर है, इसी तरह ये वो रहमत है कि जो किसी मकान व जमान से बालातर है, हर वक्त में हर जमाने में हर जगह पर अल्लाह ताला की रहमतें रहती हैं और रही हैं और रहेंगी। और उसकी हम मिसालें देखते हैं अल्लाह ताला के मुस्लिम बंदों के साथ कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को किस तरह जेल में उनके ऊपर अल्लाह ताला की रहमत होती है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डालते हुए क्या उन पर रहमत की जाती है, और मुख्तलिफ तरह किस तरह की रहमत। फिर ही वो रहमत है कि जो तमाम जमानों से बढ़कर नस्लों और सदियों तक चलती है, हत्ता कि वो शख्स कि जिसकी वो दीवार थी जो गिरने वाली थी, अल्लाह ताला उस दीवार को खड़ा करने का खिजर अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया उसके मरने के बाद भी, ताकि उसके बच्चों को जो है उसकी नेकी का अजर मिले, कि वो रहमत है कि जो अल्लाह ताला बंदों तक सब नसों तक महफूज करता है। इसी तरह ये वो रहमतें हैं कि जिससे बलाएं टलती हैं और अल्लाह ताला की नेमतें हासिल होती हैं। तो अल्लाह ताला की रहमतें बाज़ औक़ात बलाओं को टालने में आती हैं और बाज़ औक़ात नेमतों को हासिल होने में होती हैं। अल्लाह ताला बाज़ औक़ात बंदों का बल्कि इम्तिहान भी लेता है, तो अल्लाह ताला की बंदों पर रहमत होती है। और यही वजह है कि सबसे बढ़कर आजमाइशें अल्लाह के अंबिया की होती हैं, कि जिस कदर कोई ईमान में मजबूत होता है उसी कदर उसकी आजमाइश भी बड़ी होती है। मजीद ये कि ये रहमत वो भी है कि जो अल्लाह ताला की रहमत मानवी भी होती है और हिस्सी भी होती है। मानवी अल्लाह ताला की रहमतें, यानी अल्लाह ताला की रहमतों के मज़ाहिर क्या हैं, क्या क्या सूरत शक्लें हैं, कुछ मानवी हैं बल्कि बहुत ज़्यादा उसके मानवी शक्लें सूरतें हैं और कुछ हिस्सी शक्लें सूरतें हैं। अल्लाह ताला का मखलूकात को रोजियाँ देना, उनका पैदा करना, उनके तदबीर करना, उनके मामलात की और उनकी हर चीज़ को चलाना, ये वो अल्लाह ताला की हिस्सी नेमते हैं, हिस्सी रहमतें हैं कि जो सब नजर आती हैं और देखा जाता है। और उसके साथ साथ सबसे सबसे बड़ी अल्लाह ताला की रहमत है बंदों की मखलूकात की हदायत की रहमत, कि जिसके जरिए अल्लाह अपनी मखलूकात को हदायत देता है, ना कि सिर्फ उसने पैदा किया बल्कि पैदा करने के साथ उनकी हदायत का इंतजाम किया। और अल्लाह ताला की इन्हीं मानवी रहमतों के अंदर अल्लाह ताला का जो है बंदों की बख्शिश करना, मगफरत करना, उनके गुनाहों को माफ़ करना और उनके गुनाहों पर पर्दे डालना और उनको ढील देना, मोहलते देना कुफ्र या नाफरमानियाँ करने के बावजूद भी, और उनके लिए तौबा का दरवाज़ा खोले रखना और मौत के वक़्त भी अल्लाह ताला मोमिन के साथ जो उसकी रहमतें होती हैं उसको खुशखबरियाँ सुनाना, और बल्कि मौत बताते खुद एक मोमिन के लिए बल्कि इंसान के लिए रहमत है। आप का फरमान है मुस्तरीहुन मुस्तराहुन मिन्हु, कि ये वो चीज़ है मौत के जिससे बाद लोग राहत पाते हैं और बाद दूसरों को उससे राहत मिलती है। इसी तरह ये वो रहमत है, रहमतों के जो आसार है अल्लाह ताला के दो जन्नत में दाखिल होने के और दाखिल होने के बाद भी अल्लाह ताला की वहाँ पर नेमतों के मिलने के, अल्लाह ताला का दीदार होना और अल्लाह ताला की रिजवान रजामंदी उनके लिए हासिल हो जाना, अल्लाह ताला का मुकम्मल यकीन और ये चीज़ें हासिल हो जाना। तो कहने का मकसद ये मुख्तलिफ आथार हैं इन रहमतों के जो हम देखते हैं हिस्सी और मानवी तौर पर। इन रहमतों को हासिल करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? अल्लाह पर यकीन और उस पर ईमान को मजबूत करने की ज़रूरत है। जिस कदर यकीन व ईमान मजबूत होगा उसी कदर अल्लाह ताला की रहमतें मिलती हैं।
इसके आसार में से ये भी है कि अल्लाह ताला से मोहब्बत पैदा होती है, तो इंसान को इनके चाहिए कि अल्लाह ताला से जिस कदर मोहब्बत करेगा उसी कदर उसके लिए रहमतों के दरवाजे खुलेंगे, अल्लाह ताला की रहमतों की उम्मीद और उसकी तरफ से इनके किसी मायूसियों का खात्मा इसी रहमत की बुनियाद पर है, इसी रहमत के जरिए है। आपका फरमान है कि अगर काफिर को पता चल जाए कि अल्लाह ताला की रहमत कितनी वसी है तो हत्ता के काफिर भी उसकी जन्नत की उम्मीद रख ले, तो इसे पता चलता है कि अल्लाह की रहमत किस कदर वसी है और क्या उसमें अल्लाह ताला की रहमतों के अंदर क्या शफकत और इन रहमतों का, इन रहम को पाने वाले वही लोग हैं कि जो दूसरों के साथ रहम करते हैं। नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मल्ला यरहम ला युरहम, और मुख्तलिफ तरह के ये रहमत के आसार जो अल्लाह ताला ने जिक्र किए हैं, तो जिसका इंसान को जरूरत है इन रहमतों को हासिल करने के लिए उसकी कोशिशें हों, अल्लाह की रहमतों को पाने के लिए हमेशा उसकी यानी कि कोशिश हो, नेक अमाल करके, किताबो सुन्नत के इस्तेमाल करके, कुरान कुरान के अंदर तदब्बर और कर गौर करके, अल्लाह से तौबा इस्तिगफार करके और मखलूकात के साथ एहसानात करके, अल्लाह का डर खौफ अपने दिल में लाकर और दीन का इल्म हासिल करके, उस पर अमल पैरा होकर और अल्लाह से इन नामों से दुआएं करके, ये सारी वो चीज़ें हैं कि जो अल्लाह ताला के इन नामों से यानी कि जो अंदर रहमत है उसको पाने के जराए हैं। आखिर में तीसरा चौथा बड़ा नाम जो हम जिक्र करने जा रहे हैं वो अल्लाह ताला का नाम अर्रब के नाम से। अर्रब जो है जो मुश्तक है किससे, तरबिया से, तो जिसके अंदर मानी पाए जाते हैं चीज़ों को पैदा करने के, उनको संवारने के, बनाने के, उनको चलाने के, उनकी रोजी मुहैया करने के और उनकी मलकियतें, उन पर मलकियतें इख्तियार करने के, सारी वो सब के आसमानी के अंदर है। तो चुनाचे उलमा ने रब के मानी बयान करते हुए मुख्तलिफ चीज़ें बयान की हैं और मुख्तलिफ इसमें तफसीलात जिक्र की हैं कि रब का नाम या रब के अंदर क्या क्या मानी आती हैं, मालिक के, मुता के जिसकी इताअत की जाए, मुसलह के जो कि सुलह करने वाला है, सैयद के जो हर चीज़ का सरदार और हर चीज़ का मालिक है, मुदब्बिर के मानी है कि जो हर चीज़ की तदबीर करने वाला है, और मुरब्बी के माने हैं कि जो चीज़ों की तरबियत करता है, कय्यम के माने हैं कि जो चीज़ों पर कायम है, उनके मामला को संभाले हुए है। और ये रब का लफ्ज़ जो है कुरान करीम में 900 मरतबा से ज़्यादा इसका जिक्र हुआ है, कभी तो इनके रब के और अक्सर बेशतर इसका जिक्र होता है इजाफे के साथ, और इसलिए रब का लफ्ज़ जो है अगर अकेला कहीं जिक्र आता है तो सिर्फ अल्लाह की ज़ात के लिए, लफ्ज़ अर्रब सिर्फ अल्लाह की ज़ात के लिए होना चाहिए, अगर अल्लाह ताला की ज़ात के अलावा किसी और के लिए है तो फिर इसको इजाफे के साथ जिक्र किया जाता है, रब्बुल बैत, रब्बुल दार, रब्बुल फरस, और इस तरह से रब का मैंने घर का मालिक है, अपने घोड़े का मालिक है, तो ये है कि जो रब के हवाले से, तो इस लफ्ज़ के अंदर क्या क्या हैं हमने जिक्र किया है कि वैसे तो इसके लफ्ज़ के अंदर लफ्ज़ रब के अंदर कई मानी आते हैं, कई सिफात आती हैं, एक बुनियादी तौर पर चार बड़ी चीज़ें हैं, वो क्या है, अलखल्क वलमुल्क वतदबीर और रिज़्क, ये चार बड़ी चीज़ें हैं जो रब के लफ्ज़ के अंदर आती हैं, कि अल्लाह ताला का चीज़ों को पैदा करना, चीज़ों की मलकियत रखना, उनकी रोज़ी बाहर पहुंचाना और उनके मामला की तदबीर करना, कुरान करीम के आयात इन सभी चीज़ों पर दलालत करती हैं। हम इसहार के तौर पर उन चीज़ों में उनकी तफसीलात में नहीं जा सकते। आलम असादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि रब का माना क्या है, कि जो हर चीज़ की तदबीर करता है, उनको नेमतों से नवाजता है और उन पर तरह तरह की अपनी इनामात करता है, ये वो सारी चीज़ें हैं कि जो रब के इस माने के अंदर आती हैं। तो चुनाचे इस रब के लफ्ज़ से हमको जो मिलता है वो क्या है कि मुकम्मल तौर पर इस रब की अबूदियत इख्तियार की जाए, उसकी बंदगी इख्तियार की जाए और अपने आप को इस रब की सिफ़ से बालातर करार दिया जाए। चुनाचे अगर किसी ने अपने आप को रब रब कहलाया है तो उसको अल्लाह ताला ने ऐसी पकड़ दी थी कि जिस तरह फिरौन को पकड़ा है, तो चुनाचे इस रब का इतकाद हमसे ये है कि उस रब से डरा जाए, उसका तकवा इख्तियार किया जाए और बल्कि जिन चीज़ों पर इंसान को मलकियत मिली है उसमें भी अल्लाह का हक अदा किया जाए। और इसी तरह इस सब के लफ्ज़ और ईमान के तकाज़ों में से ये है कि इस लफ्ज़ को अल्लाह ही के साथ मनसूब किया जाए। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई
गुलाम अपने आका को ये ना कहे कि रब्बी व रब्बती, और ना ही आका अपने गुलाम को कहे अब्दी व अमती, ताकि अल्लाह ताला की इस सिफ्त की रब की सिफ्त के अंदर जो है कि कुछ कुछ शरीक ना हो। इस रब का नफल पर ईमान लाने का, इस्लाम पर ईमान लाने का तकाजा ये है कि रब पर इंसान राजी हो। अल्लाह के नबी सलम का फरमान है कि जो इस्लाम पर अपने अल्लाह पर राजी हो गया रब होने के तौर पर, इस्लाम पर राजी हो गया दीन होने के तौर पर, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब पर राजी हो गया रसूल होने के तौर पर, उसने ईमान की हलावत, उसकी लज्जत को पा लिया। और फिर इसी रब के लफ्ज़ के साथ जो है दुआएं होनी चाहिए कि जिस तरह के कुरान करीम जिसमें उसकी आयात है, अल्लाह ताला के नेक बंदों की दुआओं का लाल जिक्र किया इस रब के नाम के साथ, जिस तरह के बाकी अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना के बड़े आसार हैं, इसी तरह रब के भी उसी तरह से बड़े आसार हैं कि जिन आसार का नतीजा ही क्या है कि अल्लाह ताला को ही हर तरह का, उसी को हर चीज़ का खालिक मालिक मानते हुए उसी की इबादत की जाए, उसी को अपना हकीकी रब माना जाए, और इस बात का अकीदा रखा जाए कि वो रब जिसने पैदा किया है वो हमको दोबारा मरने के बाद दोबारा फिर जिंदा करने पर कादिर है, और उसने हमें अजीम मकासद के लिए पैदा किया है। इस रब के अंदर अल्लाह ताला की जो रुबूबियत की सिफत है उसको इकरार किया जाए और अल्लाह ताला की रुबूबियत को माना जाए तौहीद रुबूबियत के हवाले से, इस चीज़ को तस्लीम किया जाए कि जिसका काफर भी इकरार करते थे लेकिन आज के एक बात कलमा को मुशरक उसमें भी शिरक करते हैं। यशरीकून अमाल यखलुकु शैय वहुम यखलकून, अल्लाह माता है क्या ये अल्लाह के साथ शरीक करते हैं कि जी किसी चीज़ को शरीक पैदा नहीं कर सकते। तो अला कुल हाल अल्लाह ताला की सिफत जो है रब की, इस पर ही मान लाना हर मुसलमान पर फर्ज है। अल्लाह ताला के इस नाम के अंदर जो अजीम सिफात पाई जाती हैं उनको मानना हम सभी का फर्ज बनता है, और इस रब के हवाले से जो इंसान के ऊपर फर्ज बनता है कि उसी पर तवक्कुल किया जाए और उसी पर उसका भरोसा हो, उससे रब के नाम से दुआएं की जाएं, ये सारी वो चीज़ें हैं कि जिस पर हमें ईमान लाना हमारा फर्ज बनता है। बारकल्लाहु फीकुम, जज़ाकल्लाहु आखिर खैर, सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना।